पैलेस के सामने, नंदन पैलेस में लोग हैं। जय माता दी। हमारे जितने म्यूजिशियन टीम हैं और साथ में हमारा गायिका जो लोग हैं, ये सविता जी हैं, ये हमारे किरण जी हैं। बहुत धोखा देती है लोग, ये आप लोग के बीच में भेजने के लिए ही हम कर रहे हैं, है ना। गाछ गाछ के लोग काम आ जाता है। ये हमारा म्यूजिशियन टीम है लोग। अब बहुत सुंदर आपको लगेगा, आप लोग आशीर्वाद प्यार देंगे। कैसा लगा? अभी म्यूजिक चेक हो रहा है। क्या गलत बोले क्या? हाँ, हंसी मजाक में भी सच बात निकल जाता है ना।